अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अच्छी शॉपिंग.com। अच्छा, अगर आप AOC ब्रांड का मैकेनिकल कीबोर्ड GK230 अगर आप हमारी वेबसाइट पे आए हैं और अगर आप ये कीबोर्ड बाई करने का इरादा कर रहे हैं और बाई करने से पहले अगर आप देखना चाहते हैं कि कीबोर्ड कैसा दिखता है तो ये वीडियो आप एंड तक देखिए। तो सबसे पहले कीबोर्ड का जो बॉक्स है वो कुछ इस तरह का दिखता है। कीबोर्ड के बॉक्स के ऊपर जो कलर है वो इसके अंदर कलर मौजूद नहीं है। वो कलर मैं आपको बताता हूँ आगे कौन कौन से हमारे पास अवेलेबल हैं। तो बॉक्स के ऊपर आप एक नज़र मार लें। बॉक्स कुछ इस तरह का है, बिल्कुल ब्रांड न्यू है ये, सील्ड। और ये पीछे से देख लें, बॉक्स आपको खोल के दिखाता हूँ। देखिए, पहला कलर हमारे पास ये मौजूद है ग्रीन और ब्लैक के अंदर। बॉक्स के अंदर जो है हमारे पास, पहले चेक कर लेते हैं। हमारे पास ये एक मैनुअल है और एक ये की पुल करने के लिए जो है ये टूल है। तो कलर मैं आपको चेक करा देता हूँ कौन सा है। तो पहला कलर हमारे पास ये है ग्रीन और ब्लैक कलर में, बहुत ही यूनिक कम्बिनेशन है और बहुत ही खूबसूरत है। और ये दूसरा कलर जो है ये है हमारे पास ऑरेंज और ब्लैक कलर में, ये भी बहुत खूबसूरत कलर कम्बिनेशन है। तो ये दो कलर हमारे पास अवेलेबल हैं। सबसे पहले आप कलर देख लें, दो कलर में ये अवेलेबल है, ग्रीन और ब्लैक, ऑरेंज और ब्लैक। इसके बाद अगर हम इसकी वायर की बात करें तो वायर इसके साथ बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी की अटैच है। ये इसके ऊपर AOC की ब्रांडिंग भी हुई है, USB वायर है। और इसकी बैक साइड पे देख लें तो हम जो है इसकी बिल्ड क्वालिटी जो है वो बहुत सॉलिड है। और यहाँ पे इसके हमारे पास दो स्टैंड हैं। इसके अलावा अगर आपको इसके कीज़ की बात बताऊँ तो कीज़ हमारे पास इसमें ब्लू स्विच मौजूद है। यही इसका यूनिक सेलिंग पॉइंट है, क्योंकि इस प्राइस के अंदर जो है ना, इस साइज़ के अंदर ब्लू स्विच जो है वो नॉर्मली इजीली मिलता नहीं है। और अगर आप ब्लू स्विच की आवाज़ चेक करना चाहें तो मैं आपको उसकी टाइपिंग की आवाज़ चेक करवा देता हूँ। ये करीब से भी आप इसका साउंड सुन लें। मैं आपको बैक लाइटिंग भी चेक करा देता हूँ। अच्छा जी, कीबोर्ड को हमने कर लिया है कनेक्ट और वायर लाइटिंग आप इसकी देख सकते हैं। इसमें जो है ना रेनबो इफ़ेक्ट्स हैं। तो मैं आपको एक एक करके जो है ना सारे चेक करवाता हूँ। अच्छा, वीडियो में आपको नहीं ये फ्लिकिंग नज़र आ रही होगी, असल में ये फ्लिकिंग हो नहीं रही, लेकिन ये कैमरे से रिकॉर्डिंग में जो है ना ये नज़र आ रहा है। अदरवाइज़ लाइट बिल्कुल स्टेबल है। अच्छा जी, इसमें बहुत सारे इफेक्ट हैं। मैं वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो गई है, तो मतलब इसके जो ये 6 के 6 बटन है ना, इन सब बटनों से ना कोई इफेक्ट परफॉर्म होता है। तो ये मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दी है। और इस कीबोर्ड की साइड प्रोफाइल पे भी ना यहाँ पे कुछ लाइटिंग है हमारे पास, ये देखें आप, बड़ी खूबसूरत लाइटिंग है। ये भी जो है ना चेंज होती है इसके साथ, ठीक है। कलर मैंने आपको बता दिए, हमारे पास ये दो कलर मौजूद हैं। दोनों ही कलर जो है ना बड़े यूनिक कलर कम्बिनेशन के साथ आते हैं। तो अगर आप ये बाई करने का सोच रहे हैं तो आपने वीडियो देख ली, आपको डिसीजन लेने में आसानी होगी। बाय नाउ पे क्लिक करें और ऑर्डर कंप्लीट करें। शुक्रिया।